वीडियो को पूरा देखे, इसका पहला भाग। दूसरा है, इनने लकड़ी को पन्नी लगाई, टेप लगाई। सब्सक्राइब माय चैनल दोस्तों। रेसिन गोली, अच्छा रेसिन की प्लाई बोर्ड बना रहा, कुछ टाइप का जोड़ रहा है इन्हें। होगी दिखे सूगी रेसिन, जब कटिंग चालू होगी बढ़िया। जब गोलाई कर रहा है इसकी चारों तरफ से, घिसाई गोलाई, अब आग से सेक दे रहा है। फिर घिसाई, फिर रेसिन डाल लगा इस पे सारे बच्चा। कर दी साफ।